क्रेडिटर, इसलिए रिकॉर्डिंग का सिस्टम थोड़ा ऑपोजिट है. व्हेन वी डेबिट बैंक, बैंक क्रेडिट्स अवर अकाउंट, व्हेन वी क्रेडिट बैंक, बैंक डेबिट्स अवर अकाउंट. ओके, सो डेबिट क्रेडिट विल रन ऑपोजिट. हमें पैसे मिले तो हम डेबिट करेंगे, बैंक में पैसे आए तो बैंक क्रेडिट करेगा पासबुक को. हमारे यहाँ से गए तो हम लोग क्रेडिट करेंगे, बैंक के यहाँ से गए तो बैंक डेबिट कर देगा हमारे अकाउंट. दिस वर्क्स ऑपोजिट एंड एज पर दिस सिस्टम द बैलेंस इन बोथ द बुक्स शुड बी सेम. द नेचर ऑफ बैलेंस वुड बी डिफरेंट. हमारा डेबिट बैलेंस बैंक का क्रेडिट बैलेंस, या हमारा क्रेडिट बैलेंस बैंक का डेबिट बैलेंस. द नेचर इज डिफरेंट बट द अमाउंट शुड बी आइडियली सेम बिकॉज बोथ द बुक्स रिकॉर्ड द सेम ट्रांजेक्शन बैंक वाइज. Sometimes it is not the same value of closing balance. So why it is not same? In order to list down the reason, we make BRS. We make bank reconciliation statement. What is a BRS? What is a bank record statement? It just lists down the reasons of differences between balance as per cash book and balance as per passbook. Is that clear? Also, one important thing, is BRS concerned with the cash column? Concerned with the cash column in BRS? No, they are only and only concerned with the bank column, bank or bank column of cash book and passbook. In dono ke difference ko hum log match karte hain aur check karte hain ki ye kam zyada hai to ye kyun hai. Cash book zyada hai, passbook kam hai, ya passbook zyada hai, cash book kam hai, to ye kyun hai? That's what we try to find out. Exactly. So on that basis, we did a few sums yesterday. Let's continue with the same. Same type. Take out some number. Take out some number. Twenty-first sum. Dekho. Sum number 21. Leave aside for statement. Okay. This is just a working note I am doing. आगे जाके हम लोग statements भी बनाएंगे इसके. 21st sum. Passbook showed a balance of 3,500 as on 30th September. Page number I think 67 होना चाहिए, right? 67, 68. Is the page number 70. Page number 70. Passbook showed a balance of 3,500 on 30th of September 2011. On the same date, cash book showed a balance of 3,170. दोनों का balance दे दिया आपको, cash book as well as passbook. तो यहाँ पे आपको answer दिया हुआ है. So when you start with cash book, you know what is the end answer. You normally sums में नहीं देते, यहाँ पे दिया हुआ है 3,170 and 3,500. The following points of differences were noted. So, ऐसे problem में आप कहीं से भी start point ले सकते हो. You can take the starting point as a cash book, or you can also take the starting point as passbook. Your wish, okay? कहीं से भी जाओ. हम क्योंकि cash book to passbook अभी तक कर रहे हैं, so I am doing this sum by cash book to passbook only. So start with debit balance या फिर bank balance as per cash book. Debit balance या फिर bank balance as per cash book 3,170. So I'm going from cash book to passbook. मैं ऐसे सोच रहा हूँ कि मेरे पास cash book का balance दिया है, मुझे passbook का balance ढूंढना है. Actually ढूंढने की जरूरत नहीं है, ये भी आपको दिया हुआ है. You have been given the balance as per passbook 3,500. You will just note down the reasons of differences, plus minus, which reason you are supposed to add, which reason you are supposed to subtract, so that आपके दोनों balance match हो जाएं, match नहीं हो रहा है मतलब कुछ तो झोल है, कुछ एक entry missing है, okay? या तो आपने cash book में कोई entry की है और fraud करके वो पैसे लेके गया है आपका clerk, इसके लिए passbook में नहीं दिखाई दे रही है, कुछ तो झोल हुआ है. अगर match नहीं हुआ तो so let's see now the reasons of difference one by one. Sum number 21. Bank collected dividend on shares 400, but it got entered in, it was not entered in the cash book. So tell me which book the entry has come in? Passbook. Passbook has a higher balance. Paisa aaya ki gaya?
आया पासबुक गोज अप बाय हाउ मच 400 कैश बुक रिमेन्स फ्लैट एरो गोज अपवर्ड्स सो प्लस या माइनस Plus. Yes. Okay. Arrow moves left to right, so it is upwards to plus and downward to minus. ये vertical arrow को नहीं देखना है, ये left to right वाला arrow देखना है. Left to right वाला arrow moves upwards, so you add, downwards, so you subtract. या फिर think logically, दोनों balance 50,000 थे suppose, both the balances were 50,000, ध्वनि उद्देशी, both the balances were 50,000. Passbook में 400 आया. पासबुक में 400 आया ओके कैश बुक में अभी तक 400 नहीं आया है तो पासबुक बैलेंस इज मोर देन द कैश बुक बैलेंस बाय 400 इज दैट क्लियर पासबुक में 400 आ चुका है कैश बुक में नहीं आया तो ऑब्वियसली पासबुक बैलेंस इज मोर कैश बुक इज लेस तो इफ कैश बुक इज 3170 पासबुक इज 3570 प्लस 400 दैट क्लियर Got the first one during this month. One entry came in the passbook, so balance increased. Cashbook ka balance has been the same. Checks paid into the bank but not credited by the bank. Ab ye students ko thoda confusing lagta hai. What do you mean by checks paid into the bank? Does it mean? Deposited. Yes, it is deposited. It means increase. It means we have received and then. It means we have received those checks. It means we have received those checks. It is checks paid into the bank. It's not paid to third party. If you pay them to third parties, that means it is issued. Are you understanding the difference? Paid into the bank means it is deposited. Paid into the bank means it is deposited. So deposited. We used to have this in journal, no? Paid to bank. Paid to bank. Journal mein bhi kiya tha. Yes, paid into bank. Haan pe bhi kiya tha. So good, you remember. So remember this. When you deposit in the bank, that means paid into the bank. Paisa. डाला है बैंक में विच बुक द एंट्री हैज कम इन कैश बुक गोज अप और डाउन पासबुक विल गो डाउन व्हाई पासबुक को नीचे लेके कैश पासबुक उतना ही रखो ना कैश बुक को ऊपर लेके जाओ वो भी कर सकते हो कैश बुक उतना रख के पासबुक को नीचे लेके जा सकते हो आंसर सेम ही आएगा लेकिन बेटर क्या है जो बुक में एंट्री आई है ना उस बुक को ऊपर या नीचे लेके जाओ पैसा आया है कि गया है तो कैश बुक में पैसा आया तो कैश बुक को ऊपर लेके जाओ पासबुक में आया तो पासबुक को ऊपर लेके जाओ कैश बुक से गया तो कैश बुक को नीचे लेके जाओ पासबुक से गया तो पासबुक को नीचे लेके जाओ एग्जैक्टली तो कैश बुक में आया है पैसा तो कैश बुक गोज अप पासबुक रिमेन्स फ्लैट व्हाट इज द अमाउंट 570 कैश बुक का ज्यादा है पासबुक का कम है व्हाट विल यू डू तो माइनस 570 गेटिंग दैट पलक लिव विद दैट डिपॉजिटेड बट नॉट येट क्रेडिटेड डिस्काउंटेड बिल डिसऑनर्ड 750 डेबिटेड बाय द बैंक बट नो इंटीमेशन वॉज रिसीव्ड फ्रॉम द बैंक ये क्या होता है इसका बैकग्राउंड मीनिंग मैं आपको समझाता हूँ पहले मुझे जरा सोच के बता सकते हो क्या करना है डिक्रीज बाय 750 डिक्रीज द पासबुक बाय 750 हाउ व्हाई बिकॉज डेबिटेड It was debited by the bank. That's a hint. It was debited by the bank. The amount got debited. क्या amount मैं समझाता हूँ आपको? Debited by the bank का मतलब समझा आपको? Debited by the bank मतलब पैसा आया कि गया? गया. So passbook goes down. Passbook goes down by how much? 750. And what about cash book? Cash book में कोई entry नहीं है. Flat है. Arrow moves downwards. So you subtract 750. अब ये है क्या वॉट डू मीन बाय डिस्काउंटेड बी आर डिसऑनर्ड ये बिल्स ऑफ एक्सचेंज का कंसेप्ट है बिल्स ऑफ एक्सचेंज ये चैप्टर आपको 12th स्टैंडर्ड में वहां पे हम लोग फर्स्ट चैप्टर ही आपको बीओए का एकदम डिटेल में हम लोग लर्न करेंगे बिल्स रिसीवेबल बिल्स पेएबल ऑल द डिफरेंट टाइप्स ऑफ जर्नल एंट्रीज फिलहाल इन अ शॉर्ट समरी आई विल जस्ट एक्सप्लेन इट बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है सपोज ध्वनि इज माई डेटर आई हैव टू रिसीव 5000 रुपीज फ्रॉम ध्वनि After say 2 months, मैंने उसको goods बेचा है आज 2 महीने बाद मुझे उससे 5000 rupees लेना है ठीक है अब मैं थोड़ा unsure हूँ she is a new debtor for me I don't know her that much so I need some security के भाई
ये भाग नहीं जाए पैसे लेके, डिफॉल्ट नहीं कर दे. ओके, तो मैं क्या करूंगा, मैं एक डॉक्यूमेंट बनाऊंगा बिल ऑफ एक्सचेंज. कोई गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट नहीं होता, एवरी बिजनेस कैन मेक देयर ओन बिल ऑफ एक्सचेंज. जस्ट टेक द स्टैम्प, रेवेन्यू स्टैम्प ऑफ द रिक्विजिट अमाउंट, एंड इट्स अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली बिल ऑफ एक्सचेंज. मैं उस पर लिखूंगा कि ध्वनि इज सपोज टू पे मी 5,000 आफ्टर 2 months. आई विल साइन इट, स्टैम्प लगाऊंगा जो भी रिक्विजिट अमाउंट का है, अमाउंट के हिसाब से स्लैब्स दिए हुए हैं गवर्नमेंट ने, और मैं साइन करूंगा, उससे भी साइन करवा लूंगा और बता दूंगा कि भैया तुमको मुझे 5,000 रुपए देने आफ्टर 2 months. तो जब वो डॉक्यूमेंट साइन करेगी दैट डे क्या हो जाएगा, वो डॉक्यूमेंट विल बिकम अ बिल रिसीवेबल फॉर मी, मेरे लिए वो डॉक्यूमेंट बिल रिसीवेबल हो जाएगा, और ध्वनि के लिए वो डॉक्यूमेंट बिल पेएबल हो जाएगा, उसके लिए वो बिल्स पेएबल हो जाएगा. अब जब हम दोनों साइन कर देते हैं और स्टैंप आ जाता है उस पर, तो इट बिकम्स अ बिल रिसीवेबल एंड अ बिल पेएबल. तो इट बिकम्स अ वैलिड एसेट, इट बिकम्स अ वैलिड एसेट नाउ. इट मीन्स दैट ध्वनि ने मेरे को एक एसेट दे दिया इन द फॉर्म ऑफ बिल रिसीवेबल. तो ध्वनि ने अपना अकाउंट सेटल कर लिया तो मेरे बुक में एंट्री आएगी कैश टू ध्वनि. कैश नहीं दिया उसने, कैश टू ध्वनि नहीं आएगा, उसके जगह आ जाएगा बिल्स रिसीवेबल टू ध्वनि. तो डेटर कम हो जाएगा और बिल रिसीवेबल बढ़ जाएगा फॉर मी. मेरे लिए बिल रिसीवेबल आ गया, इट्स एन एसेट, आई कैन सेल दैट एसेट. हाउ विल सेल इट, आई विल टेल यू नाउ. तो बिल रिसीवेबल टू ध्वनि, बिल रिसीवेबल इज माय एसेट, ध्वनि इज नो मोर माय डेटर नाउ. और ध्वनि के बुक्स में हो जाएगा क्रेडिटर टू बिल्स पेएबल, मतलब लायबिलिटी कम हुआ और बिल्स पेएबल का लायबिलिटी, क्रेडिटर कम हुआ और बिल्स पेएबल बढ़ गया, एक लायबिलिटी कम हुआ दूसरा लायबिलिटी बढ़ गया. अब ध्वनि नीड नॉट पे द क्रेडिटर, ध्वनि हैज टू पे बिल्स पेएबल. So whenever a bill of exchange is signed by both the parties, one party के लिए it becomes an asset, the other party के लिए it becomes a liability. अब मेरे पास वो bill receivable है for 2 months. My wish, अगर मैं 2 महीना अपने पास ही रखूं तो ठीक है, 2 महीने बाद मैं वो bill लेके जाऊंगा ध्वनि के पास, ध्वनि को बोलूंगा ये देखो तुमने sign करके दिया था, take this bill, give me the money. ध्वनि भी देखेगी ठीक है, she'll take the bill, पैसे दे देगी, तब मैं entry करूंगा बैंक अकाउंट डेबिट टू बिल्स रिसीवेबल. पैसे आए, बिल्स रिसीवेबल गया, ध्वनि ने अभी पैसे नहीं दिया, मेरे लिए बिल्स रिसीवेबल से पैसे आए. बिकॉज रिमेंबर बी आर वॉज एन एसेट, डेटर वॉज नो मोर माई एसेट. डेटर कम हो चुका है, बी आर इज माई एसेट, आई एम गिविंग दैट बी आर एंड गेटिंग द मनी. दिस इज हाउ द मैकेनिज्म वर्क्स फॉर अ बिल ऑफ एक्सचेंज. नाउ सपोज 2 महीना मुझे वेट नहीं करना है, आई एम इन अर्जेंट नीड ऑफ मनी, I'm in urgent need of money before 2 months. जब ध्वनि ने मुझे बिल दिया था, मैंने ध्वनि को गुड्स बेचा, ध्वनि ने मुझे बिल दिया, मेरे पास बिल पड़ा हुआ है, मुझे अर्जेंट पैसों की जरूरत है. I can approach any XYZ bank, Kotak Bank, HDFC Bank, SBI Bank. I'll go to the bank. I'll show them, see, this is a valid bill of exchange. Please discount this and give me the money. Please discount this and give me the money. So bank will discount that bill. Discounting का मतलब बैंक आज के दिन ही आपसे बिल रिसीवेबल ले लेगा और आपको 4,900 rupees दे देगा, 100 rupees काट लेगा. Why it will deduct that 100 rupees? Because there is a stamp of 100. No, not due to that reason. Why it will deduct? बैंक ने क्या किया, मुझे आज ही इमीडिएटली 4,900 दे दिया. अब 2 महीने बाद मैं ध्वनि के पास नहीं जाऊंगा बिल लेकर, कौन जाएगा, बैंक जाएगा. बैंक विल टेक द बिल टू ध्वनि एंड कलेक्ट फुल 5,000 फ्रॉम ध्वनि. तो मुझे उसने 4,900 दिया, उसको 2 महीने बाद मिल रहे हैं पैसे, तो वो 100 rupees में उसका इंटरेस्ट आ गया जो 2 महीना लेट हुआ, प्लस प्रॉफिट आ गया क्योंकि वो मुझे सर्विस दे रहा है. तो बैंक क्या करेगा, ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा ऑफ डिस्काउंटिंग. तो मुझे आज बिल मिला बट आज पैसे तो मिले नहीं है, लेकिन मुझे पैसे की जरूरत है, so I can discount that bill through the bank. Discounting of a bill का मतलब I'm selling that bill to the bank for immediate money. But immediately will I get 5,000? No, I'll get some lesser amount, 4,900 something. So bank मैं बेच दूंगा, obviously bank काटेगा क्योंकि bank को 2 महीने बाद पैसा मिल रहा है, थोड़ा ब्याज है, थोड़ा profit है उसका, service charges है, वो सब आ गए. तो
मेरे पास आ गया पैसा, आ गया 4900 और बैंक को मैंने बिल दे दिया। अब दो महीने बाद हु विल कलेक्ट द मनी फ्रॉम हूम? द बैंक विल कलेक्ट द मनी फ्रॉम ध्वनि। सो दो महीने बाद अगर बैंक ध्वनि के पास गया और ध्वनि ने पैसे दे दिए तो इट इज कॉल्ड एज द बिल वॉज ऑनर्ड। कोई भी जाए दो महीने बाद, मैं जाऊं या बैंक जाए, ओके अगर मेरे पास बिल है तो मैं जाता, बैंक के पास बिल है तो बैंक जाएगा। Whoever has the bill approaches the debtor, debtor ने पैसा दे दिया तो उसको बोलते हैं bill got honored, honor हो जाता है। लेकिन debtor ने मना कर दिया, ध्वनि ने बोल दिया मेरे पास पैसे है ही नहीं। दो महीने बाद ध्वनि ने बोला मेरे पास पैसे है ही नहीं, मैं तो insolvent हो गया, I don't have money। So क्या बैंक बैठा रहेगा हाथ पे हाथ डाल के? क्या करेगा बैंक? पहले तो ध्वनि को पकड़ेगा, ध्वनि ने जवाब, ध्वनि ने पैसे है ही नहीं, इंसॉल्वेंट हो गई, तो अभी बैंक किससे वसूलेगा वो पैसा? कितने पैसे काटेगा? Bank will not deduct 4,900. Bank will deduct full 5,000. Can you tell me why 5,000? Because of the inconvenience that it got that money, didn't give the money. एक तो inconvenience है और दूसरा दो महीना हो गया ना, मैंने 4,900 दो महीने पहले लिए थे, उस पर interest लग जाएगा, उसका profit charge लग जाएगा, service cost लग जाएगी, तो उसको ध्वनि से कितना चाहिए था? 5,000। ध्वनि से नहीं मिला तो अपने से ले, कितना लेगा? Full 5,000. This is what is called as discounted BR dishonored. वहाँ पे दिख रहा है आपको statement में. The discounted bill got dishonored. Discounted bill got dishonored में क्या होता है? We sold the bill to the bank some 2 months ago. We took some money, but now that debtor became insolvent. Debtor ने पैसा देने से मना कर दिया. So bank किससे collect करेगा वो पैसे? अपने से collect करेगा. और कितना collect करेगा? Full 750 rupees. What is that 750 rupees? The bill amount. तो पैसा आया कि गया वो सोच, अपने बैंक अकाउंट में से पैसा आया कि गया? गया, राइट? कट गया। ये पहले कौन करेगा? करना दोनों बुक्स में एंट्री, हमारे कैश बुक में भी सेम एंट्री आएगी, पासबुक में भी सेम एंट्री आएगी, लेकिन पहले कौन करेगा? बैंक। पहले बैंक करेगा, क्योंकि पता किसको चलेगा? बैंक को पता चलेगा। तो BRS में आपको और कंसेप्ट्स नहीं है बिल्स ऑफ एक्सचेंज के, एक ही कंसेप्ट है डिस्काउंटेड BR डिसऑनर्ड। डिस्काउंटेड BR डिसऑनर्ड का मतलब समझ में आया क्या हुआ? इन शॉर्ट, डेटर ने पैसा नहीं दिया, बैंक ने खाते में से काटा, तो हमेशा पैसा जाएगा। डिस्काउंटेड BR डिसऑनर्ड में हमेशा पैसा जाएगा, और कौन से बुक में से जाएगा पहले? तो पासबुक में। कैश बुक में रिकॉर्ड हो गया तो वो भी नीचे चली जाएगी, बट वो BRS में होता नहीं है, एक बुक में एंट्री आती है, तो पासबुक नीचे चली जाएगी, कैश बुक रिमेंस फ्लैट, कैश बुक रिमेंस। ये बात समझ में आई? उसके बाद आगे प्रोसेस चलती है, हम लोग ध्वनि पे केस करेंगे, नोटिंग करवाएंगे, ध्वनि से वसूल करेंगे, और फिर बैंक ने तो ऑलरेडी काट लिया अपने खाते में से, अगर वसूल कर पाए तो दैट्स ऑल हाउ द प्रोसेस वर्क। लीगल कॉन्ट्रैक्ट नाउ इफ ही डजंट पे यू कैन रन टू कोर्ट एंड फाइल अ सूट अगेंस्ट ही हैज टू पे अदरवाइज प्रोसीडिंग्स होगा बैंकरप्ट हो गया तो फिर पे ही नहीं कर सकता है रास्ता ही नहीं अपने पास बट अगर जानबूझ के नहीं दे रहा तो यू कैन ड्रैग हिम इन द कोर्ट एंड वसूलो फायदा सो बिल ऑफ एक्सचेंज हो जाता है जब साइन और एक्सेप्ट तब मेजॉरिटी ऑफ द केसेस गारंटी हो जाती है पेमेंट इसीलिए लोग ये डॉक्यूमेंट बनाते हैं इसीलिए लोग ये डॉक्यूमेंट बनाते हैं कि गारंटी हो जाए पेमेंट्स की हमारी समझ में छोटे के लिए एकदम छोटे अमाउंट्स के लिए जनरली नहीं बनता है बिटवीन 20,000 30,000 40,000 इतना पेमेंट आरटीजीएस एनईएफटी से नॉर्मली हो जाता है
थोड़े बड़े अमाउंट होते उतने के लिए भी बना सकते हो, देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन ऑन द अमाउंट एज सच। प्रैक्टिकली बिजनेस में 20, 30, 40,000 के ऊपर वाले अमाउंट जो होते हैं उसके लिए वी जनरली ड्रॉ द बिल्स, ओके, बिल्स ऑफ एक्सचेंज एंड प्रॉमिसरी नोट्स। ये दोनों नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स में आते हैं। नेक्स्ट ईयर पूरा हम लोग लर्न करेंगे डिटेल, 3 months बिल, 6 months बिल, इनलैंड बिल, फॉरेन बिल, आफ्टर डेट, आफ्टर साइट, सब डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिल्स होते हैं, कैसे बनता है, कौन एक्सेप्ट करता है, कैसे एक्सेप्ट होता है, डिस्काउंटिंग क्या होता है, एंडोर्समेंट होता है, बैंक को कलेक्शन होता है, सब बिल लर्न। बेसिकली इट इज अ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लाइक चेक। चेक कैसा आपको पेमेंट सेटल कर रहा है, वैसे एक तरीके से आप बिल एक्सेप्ट करके पेमेंट सेटल कर सकते हैं। फायदा क्या है इस बिल का कि आपको अगर आज के आज पैसे चाहिए तो आप इमीडिएटली सेल करके पैसे ले सकते हो डिस्काउंटिंग के फॉर्म, ओके, इट्स लाइक एन एसेट फॉर अस। तो जितने भी सम्स में आपने देखा होगा बिल्स रिसीवेबल इज एन एसेट एंड बिल्स पेएबल इज अ लायबिलिटी, मतलब इतना बिल्स रिसीवेबल से अपने को पैसा मिलना बाकी है और इतना बिल्स पेएबल को अपने को पैसा देना बाकी है। बिजनेस हैज एक्सेप्टेड एंड बिजनेस हैज ड्रॉन सम से दीज मेनी बिल्स, ड्रॉन है तो बी आर, एक्सेप्टेड है तो बिल्स पे। The fourth one, check of 1250 was issued on 29th of September 2011, but not presented to the bank for payment until 30th of September. Issue किया है लेकिन अभी तक present नहीं हुआ है। सोचो, issue किया मतलब पैसा आया कि गया? It is money is gone. और पहला entry कौन से book में आया होगा? Cash book. Because it is not submitted in the bank. So cash book goes up or down? Cash book goes down. बराबर है? Cash book goes down. Issue किया हुआ है check. Passbook remains flat. 1250. Arrow moves upwards. Plus 1250. Plus 1250. Is that right? Can you explain why we did plus and not minus 1250? दोनों बैलेंस सेम थे 50-50 पे। सपोज कैश बुक से पैसा गया तो कैश बुक का बैलेंस हो गया 48,750, पासबुक का स्टिल इज एट 50,000। कैन आई से पासबुक बैलेंस इज मोर देन द कैश बुक ड्यू टू दिस ट्रांजैक्शन? ये पैसा कैश बुक से जा चुका है ना, लेकिन पासबुक से नहीं गया। पासबुक ज्यादा है तो अपने को कम से ज्यादा पे जाना है तो प्लस करोगे ना, वही आएगा ना पासबुक का बैलेंस, समझा? माइनस करोगे तो मतलब पासबुक का और कम हो गया कैश बुक, दैट इज नॉट द केस। पासबुक इज मोर देन द कैश। सो वी आर मेकिंग द कैश बुक इक्वल टू द पासबुक बाय एडिंग 1250। वी आर नॉट मेकिंग कैश बुक इक्वल टू पासबुक, वी आर एडिंग और सबट्रैक्टिंग द डिफरेंस एंड ट्राइंग टू अराइव एट द अदर बैलेंस। पासबुक बैलेंस कितना है अभी? देखो आंसर में क्या आना चाहिए आपका, पासबुक का बैलेंस कितना होना चाहिए अभी? 3,500। वो आ रहा है कि नहीं चेक करो। 3,500 आ रहा है, मतलब यू हैव डन दिस करेक्टली। कैश बुक अपने जगह पे पड़ा है, पासबुक अपने जगह पे पड़ा है, दोनों बुक्स ऐसे के ऐसे हैं। आप सिर्फ चेक कर लो कि समझो कैश बुक में 100 रुपया बैलेंस है और पासबुक में 150 का बैलेंस है। फॉर एग्जाम्पल कैश बुक में 100 है, पासबुक में 150 है, तो इधर कम 100 क्यों? 100 कम है ना, इधर 100 है और इधर 150 है, ये कम क्यों है 50 रुपया? तो आपने ढूंढा तो आपको पता चला एक चेक इश्यू हुआ था लेकिन प्रेजेंट नहीं हुआ। इश्यू हुआ था मतलब कैश बुक तो घट गया लेकिन पासबुक नहीं घटा, तो पासबुक का ज्यादा होगा 50 रुपए से, तो 100 में 50 ऐड किया तो 150 मिल गया, समझा? तो हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं कि ये जो चेक गया है या चेक आया है ये प्लस माइनस करके आर वी गेटिंग द पासबुक बैलेंस? यस। अगर ये मेरे को आंसर आता समझो 3,500 के जगह 3,000 रुपीज, पासबुक से टैली नहीं होता, मतलब कुछ तो फ्रॉड हुआ है, कुछ तो ऐसा एंट्री है जो कैश बुक में और एक किया हुआ है, डिपॉजिट की एंट्री है, पासबुक में ये पैसे नहीं आए हैं या पासबुक से गए हैं, कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ, कुछ तो है, कुछ तो मिस्टेक है, कुछ तो फ्रॉड है, आई विल बी एबल टू डिटेक्ट दैट। बट क्योंकि टैली हो गया मतलब आई एम श्योर नाउ के दीज आर द रीजंस ऑफ डिफरेंस, दीज आर द रीजंस ऑफ डिफरेंस, इसके वजह से बैलेंस अलग है। अब क्या है उसका मैं इधर देखूंगा। अभी पहला वाला क्या था, 400 डिविडेंड कलेक्ट कर लिया बैंक ने, मेरा एंट्री रिकॉर्ड करना बाकी है तो मैं रिकॉर्ड कर दूंगा कैश बुक में।
मैंने चेक डिपॉजिट कर लिया है, बैंक क्लियर कर देगा नेक्स्ट मंथ में। मैंने चेक इश्यू किया है, बैंक कर लेगा क्लियर नेक्स्ट मंथ में। बैंक ने डिसऑनर किया है बिल, तो मुझे रिकॉर्ड कर देना है कैश बुक में, आई रिकॉर्ड दैट थिंग इन द कैश बुक। सो वंस बोथ द बुक्स हैव ऑल द ट्रांजैक्शन द बैलेंस विल बी सेम। वंस बोथ द बुक्स हैव ऑल द ट्रांजैक्शन बैलेंस विल ऑटोमेटिकली बिकम सेम। Either there is nothing like suspense. You will get. If you have two balances, then you should get the correct answer. इधर तुमको वो fraud वगैरह का detention ऐसा कुछ नहीं, extra entry वाले सब। अगर एक बैलेंस दिया दूसरा दिया है, सब कुछ दोनों दिया तो दोनों टैली हो, कहीं से भी कहीं पे का। इफ यू स्टार्ट विद पास बुक देन यू विल अराइव एट कैश बुक, इफ यू स्टार्ट विद कैश बुक यू विल अराइव एट पास बुक। करें नेक्स्ट वन, नॉट 22nd, टेल यू द सम। लीव असाइड फॉर स्टेटमेंट, अगेन लीव असाइड फॉर स्टेटमेंट। सर स्टेटमेंट के साथ इट विल टेक हाफ पेज और फुल पेज। हाँ मतलब ये सम का आधा एरोज है तो नीचे आधे में स्टेटमेंट आ जाएगा, आधा साइड भी छोड़ा नीचे तो चलेगा। स्मॉल स्टेटमेंट, सम स्मॉल है तो स्टेटमेंट भी स्मॉल। नाउ लेट अस टेक अनदर वन, सम नंबर 19 हमने किया है। यस 19th वी हैव डन राइट। Take out sum number 12th sum, 12th sum number 12. What have they given? See, on 28th February, bank balance as per cash book is 20,000. So bank balance as per cash book, that's 20,000. अपने को ढूंढना है पासबुक का क्या बैलेंस होगा on the same day, year end. So we are moving from cash book to passbook with a normal balance. Cash book to passbook with a normal balance. This is cash book, this is passbook. 12th sum. Checks sent to the bank for collection 1 lakh in February. We are doing it for the month of February. But check of 40,000 only credited by the bank in February. 1 lakh ke check deposit kiye the, lekin usme se 40,000 ke clear hue. Pata hai mereko pehle kaun sa book mein entry aaya hoga? Passbook. पहले चेक सेंड किया है ना बैंक में, डिपॉजिट किया कैश बुक, कैश बुक पहले डिपॉजिट करोगे तो कैश बुक में एंट्री आया है। कितने चेक्स का एंट्री आया है? 1 lakh, क्योंकि जब हम डिपॉजिट करेंगे पूरे 1 lakh की एंट्री कर दी हमने बैंक टू पार्टी। इसमें से बैंक ने कितने क्लियर किए हैं सेम मंथ में? ओनली 40,000। तो पासबुक हैज गॉन अप बट बाय ओनली 40,000 करेक्ट। कैन आई से पासबुक बैलेंस इज स्टिल लेसर बाय 60,000? How did I get 60? I joined these two points. I joined these two points. I get 60. Arrow moves downwards. So plus or minus? Left to right downwards. So minus. Left to right upwards. So plus. So yahan pe kya ho jayega? Minus 60. Logically socho kya hua hai? Cash book. मैं 1 lakh की एंट्री है, पासबुक में 40,000 की एंट्री है, तो ऑब्वियसली पासबुक बैलेंस इज लेस बाय 60,000। यू सबट्रैक्ट कैशबुक में से 60 माइनस करोगे तो मिलेगा पासबुक का बैलेंस, यस और नो? तो अभी कैशबुक का यहाँ पे 20 है, ये मैं माइनस 60 करूं तो पासबुक का बैलेंस क्या है? दैट्स बैंक ओवरड्राफ्ट, माइनस 40 हो गया। बट कैन देयर बी माइनस 40 का बैलेंस? That means it is overdraft. Minus में अगर answer आया मतलब it is overdraft. समझा कैसे? That is not normal. That is not normal. नहीं, शुरुआत normal से किया, cash book का normal है, लेकिन passbook का overdraft है. Why so? Because एक check है जो यहाँ deposit हुआ है वहां नहीं हुआ है, जब वहां हो जाएगा तो वहां भी normal हो जाएगा ना। यहाँ पे deposit की entry आई है तो the balance is 20.
वहां पे नहीं आएगा इसलिए इट इज नेगेटिव 40 ओवरड्राफ्ट. जब वहां पे डिपॉजिट हो जाएगा तो वहां पर भी पॉजिटिव 20 हो जाएगा नेक्स्ट मंथ. तो अगर नेगेटिव आंसर आता है एंड में तो इट बिकम्स व्हाट? ओवरड्राफ्ट. नेगेटिव आंसर मींस ओवरड्राफ्ट. गॉट इट? नॉर्मली अब तक के हर एक समय अपने को पॉजिटिव आंसर आ रहे थे. ये सब में शायद नेगेटिव आ रहा है. आई डोंट रिमेम्बर. शायद नेगेटिव आएगा लास्ट में. अच्छा हो गया तुम्हारा? इट इज नेगेटिव. हां सर नेगेटिव ही है. सबका हो गया क्या? तो मैं भी भागू क्या? नहीं हुआ. चेक्स इश्यूड ऑफ 50,000 ड्यूरिंग द मंथ ऑफ फेब्रुवरी बट चेक्स ऑफ 25,000 प्रेजेंटेड इन मार्च. देखो चेक इश्यूड मतलब पैसा आया कि गया? गया. कौन से बुक में एंट्री आई है? कैश बुक से. कितने का चेक गया? 50,000. इसमें से 25 के मार्च में प्रेजेंट हुए हैं. तो बाकी 25 के कब प्रेजेंट हो गए? 25 के मार्च में हुए हैं. तो बाकी 25 के कब हुए होंगे? फेब्रुवरी में. ऑलरेडी हो. हाँ अपना करंट मंथ इज फेब्रुवरी ना. इधर ऐसा नहीं दिया कि 25 आर प्रेजेंटेड इन फेब. 25 आर प्रेजेंटेड इन मार्च नेक्स्ट मंथ. तो रिमेनिंग 25 मस्ट हैव बीन प्रेजेंटेड इन द सेम मंथ. क्लियर हो चुका है? उनमें आया ये मार्च का दिया है ना. अगर क्या फेब्रुवरी में दिया होता 25 प्रेजेंट हुआ तो क्या अज्यूम करते हैं बाकी का 25 नेक्स्ट मंथ में क्लियर हुआ है. यहाँ पे मार्च में 25 के चेक्स क्लियर हुए हैं तो बाकी 25 के कब क्लियर होंगे क्या सोचने का? फेब्रुवरी में हो गए सेम मंथ. अप्रैल तक नहीं जाने वाला है चेक. एक महीने में हो जाता है प्रेजेंट नॉर्मल आइदर दिस मंथ और द नेक्स्ट मंथ. तो पासबुक विल आल्सो गो डाउन बट बाय हाउ मच? 25,000. ये कौन से 25 के लिए नीचे जा रहा है? मार्च वाले 25 के लिए कि फेब्रुवरी वाले 25 के लिए? फेब्रुवरी वाले. फेब्रुवरी में दोनों 25-25 की एंट्री आ चुकी है. समझ में आया? गॉट दैट? Sir, in this question, is it okay if we directly reduce cash book by 25 only? Absolutely okay. You directly reduce cash book by 25. Passbook ko flat rakho. Chalega. Take the difference amount. Okay? Upar wale mein bhi kar sakte ho. Wo 40-40 you can ignore. Just raise the cash book by 60,000. You can do that. So when you connect these two points, you will get plus 25. Is that right? Got that? Fourth one. Third one. Bank passed the following entries in passbook, but no corresponding entry was made in cash book. 3,200 paid for rent. कौन से book में entry आई है? 3,200 paid for rent. Passbook. Goes up or down? Passbook will go down. Down. पैसा गया. Cash book flat. Arrow moves downwards. So plus या minus? Minus 3,200. Correct. पासबुक का बैलेंस कम है तो कैशबुक में से माइनस किया. अगर आई हैव पासबुक बैलेंस इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट कलेक्टेड बाय द बैंक कौन से बुक में एंट्री आई है? अप और डाउन? बाय 6,000. व्हाट अबाउट कैशबुक? फ्लैट. एरो मूव्स अपवर्ड्स सो यू ऐड. करेक्ट all of you. Bank charge 500 for bank charges and 200 for dishonor charges. कौन से बुक में एंट्री आई है? ये भी पासबुक में. अप और डाउन? डाउन बाय 700. पैसा गया. एरो मूव्स डाउनवर्ड सो माइनस 700. लेफ्ट टू राइट हमेशा जाना है. लेफ्ट टू राइट. फाइनल आंसर नेगेटिव आ रहा है ना? तुमने बोला मुझे कितने का नेगेटिव आ रहा है? सो फोर्थ वाला वापस समझाना. फोर्थ वाला क्या दिया है? 6,000 इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट कलेक्टेड बाय द बैंक. एफडी का इंटरेस्ट बैंक ने कलेक्ट किया है तो पैसा आया कि गया? आया. तो गोज़ अप. अप और डाउन का फंडा क्या है? पैसा आया तो ऊपर वर्टिकल एरो ऊपर गया तो नीचे और फिर लेफ्ट टू राइट कनेक्ट करो. लेफ्ट टू राइट अपवर्ड्स है तो ऐड डाउनवर्ड्स है तो सबट्रैक्ट. सो नो फिफ्थ एंट्री हैज बीन लाइक गिवन इन द बुक. एंट्री नहीं हुआ बुक में. पीछे है ना? हो रही है. पीछे क्या उसमें है? नेक्स्ट पेज में है. 68 में. नेक्स्ट पेज पे देखो पहला वाला. ओके मिला. हाँ वो फुल पेज ब्लैंक था ऐसे लगा खत्म हो गया.
है ना पीछे, नेक्स्ट पेज पे होगा फिर. सो क्या आ रहा है आंसर? 1900 negative, right? Yes. So what is this 12900 negative? Is it normal bank balance or overdraft? Overdraft. Negative आ रहा है ना, मतलब overdraft. कैसा overdraft? Positive positive खत्म होके पहला example में बताया था ना, इधर 20 है और उधर minus 60, तो minus 40, तो overdraft. वैसे ये minus 12900. तो यहाँ पे क्या लिखने का? Bank overdraft as per passbook. Bank overdraft as per passbook. So negative आ रहा है तो overdraft, positive आ रहा है तो normal bank balance. Is this clear? ले लो नेक्स्ट सम. सम नंबर अभी एक कास्टिंग एरर हम लोग लर्न करेंगे, ठीक है? ऑल ऑफ यू टेक सम नंबर. ट्वेंटी फोर से पहले हाँ एक कास्टिंग एरर समझ लेते हैं, फिर हम लोग जाते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे. कास्टिंग एरर का मतलब क्या होता है? कास्टिंग एरर मतलब एरर ऑफ टोटलिंग. ओके, नाउ एरर ऑफ टोटलिंग, कास्टिंग मींस टोटलिंग, यू नो दैट कास्टिंग मींस टोटलिंग. कास्टिंग का मतलब क्या होता है? टोटलिंग होता है. तो कभी कभी टोटलिंग के एरर के वजह से भी बैलेंस अलग हो सकता है. हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है. आपने समझो कैश बुक में ज्यादा रिसीट बता दी, लिखना था 5000 लिख दिया 50000, लिखना था 5 लिख दिया 50, तो रिसीट का टोटल ज्यादा हो गया बाय 45000, तो देयर विल बी अ गैप इन द बैलेंस ऑफ 45000. यस और नो? सो टोटलिंग एरर के वजह से भी आपका बीआरएस में पॉइंट ऑफ चेंज आ सकता है, आपका बैलेंस टैली नहीं हो सकता. आपको एक चेक मिला था, पलक से मेरे को चेक आया था 10,000, कैश बुक में मैंने कर दिया रिकॉर्ड 1,00,000. क्या बैंक 1,00,000 का चेक क्लियर करेगा कि बैंक 10,000 का ही क्लियर करेगा चेक? पासबुक में कितना अमाउंट रिफ्लेक्ट होगा? हाउ मच अमाउंट विल बी रिफ्लेक्ट? 10,000. चेक तो 10 का था, मैंने गलती से 1,00,000 कर दिया. तो इसको बोलते हैं कास्टिंग एरर. मैंने क्या किया, 10,000 का 1,00,000 कर दिया, ओवर कास्ट कर दिया, ओवर टोटल कर दिया बाय 90,000. तो द बैलेंस विल डिफर बाय 90,000. आर यू गेटिंग इट? सो इसको प्रॉब्लम में कैसे टैकल करना है? बड़ा ही सिंपल है. देखो, यू जस्ट चेक द साइड, कन्वर्ट द साइड इंटू रिसीट और पेमेंट. कन्वर्ट द साइड इंटू रिसीट और पेमेंट. ध्यान से सुनना, कन्वर्ट द साइड इंटू रिसीट और. Suppose I tell you debit side of cash book overcast by 500. Debit side of cash book overcast by 500. What is debit side of cash book? Receipt side of cash. Receipt side. Receipt overcast हो गया. मतलब receipt ज़्यादा हो गया. तो रिसीट ज्यादा हो गया ना, तो कैश बुक का बैलेंस बढ़ गया कि कम हो गया? बढ़ गया. तो व्हेन यू आर मूविंग फ्रॉम सीबी टू पीबी, यू विल इंक्रीज द बैलेंस इन सीबी. दैट्स सिंपल. तो रिसीट बढ़ गया मतलब ऐसा हो गया कि पैसा आ गया, उसको रेक्टिफाई करने मत बैठना. रेक्टिफिकेशन बाद में करेंगे. बीआरएस में क्या देखना है कि ये बैलेंस क्यों अलग है, कैशबुक का बैलेंस, पासबुक का बैलेंस क्यों अलग है? तो ये भी एक रीजन है ना, कास्टिंग इज आल्सो वन ऑफ द रीजंस. जैसे चेक डिपॉजिटेड बट नॉट कलेक्टेड, चेक इश्यूड बट नॉट प्रेजेंटेड, वैसे टोटलिंग इज आल्सो वन ऑफ द रीजंस. आर यू गेटिंग इट? रीजन ऑफ डिफरेंस इन अ बीआरएस. सो डोंट गो एंड रेक्टिफाई, लुक इट एज इट इज. मिस्टेक हुआ है एज इट इज देखो, एंड रीजन ऑफ मिस्टेक दिखा दो, फिर बाद में रेक्टिफाई करेंगे. जब हमने किया था ना suspense to cash, वैसा rectification we will do later. Okay? Suspense to bank in this case. So don't go and rectify. Just look it as it is. Another example, debit side of cash book undercasted by 5. अब क्या हो? What is debit side of cash book?
अंडरकास्ट, अंडर टोटल हो गया, 500 कम हो गया है कैश बुक में, तो ये सीबी टू पीबी जा रहे हो तो कैश बुक विल गो डाउन. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? ऑन द अदर एंड सपोज इफ आई टेल यू क्रेडिट साइड ऑफ कैश बुक ओवरकास्ट बाय 5. नाउ टेल मी व्हाट इज क्रेडिट साइड ऑफ कैश बुक? पेमेंट साइड ओवरकास्ट मतलब 500 ज्यादा दिखा दिया पेमेंट में, तो पैसा आया कि गया? गया. पैसा गया फ्रॉम कैश बुक, यस और नो? तो कैश बुक गोज अप और डाउन? डाउन. डाउन. पेमेंट ज्यादा बता दिया. पेमेंट मतलब मैंने चेक इश्यू किया था 5000 का, मैंने दिखा दिया 6000, तो 1000 रुपया ज्यादा चला गया ना. बैंक तो 5000 का ही क्लियर करेगा. 1000 रुपीज ज्यादा चला गया, पेमेंट ज्यादा दिखाया, मतलब पैसा आया कि गया? बोलो. गया. तो कैश बुक गोज डाउन. व्हाई कैश बुक गोज डाउन? दोनों 1 लाख 1 लाख थे. कैश बुक में ओवरकास्ट, पेमेंट ओवरकास्ट मतलब पैसा ज्यादा गया, तो इधर 5000 का चेक मैंने 6000 से नीचे कर लिया, तो 1 लाख से 94 हो गया. बैंक में वो चेक क्लियर हुआ है लेकिन बैंक तो 5000 ही रिकॉर्ड किया, तो उधर 95 दिखेगा. तो कैश बुक का बैलेंस 94 हो गया, पासबुक का बैलेंस 95 हो गया. तो आई विल एड इट टू अराइव एट पासबुक बैलेंस बाय 1000. समझ में आया ये? कैश बुक में पासबुक में दोनों में 1 लाख 1 लाख था, मैंने गलती से 5 का 6 बता दिया, तो ये चला गया डाउन बाय 6, ये हो गया 94. बैंक तो करेक्ट अमाउंट रिकॉर्ड करेगा, तो बैंक में 5000 का ही चेक है, तो 5000 से ही कम होगा, तो 95. मैंने 6000 कर दिया था, तो कैश बुक इज लेसर देन द पासबुक, सो यू ऐड 1000. आर यू गेटिंग दैट? सो पेमेंट साइड आपको ऐसे सोचना है, सिंपल अगर दिमाग में रखना है कंसेप्ट को, तो क्या करने का? रिसीट ओवरकास्ट मतलब पैसा आया. रिसीट ज्यादा बताया तो पैसा आया, रिसीट कम बताया तो पैसा गया. वैसे पेमेंट ज्यादा बताया, पेमेंट ज्यादा बताया तो पैसा आया कि गया? गया. गया. वैसे ही पेमेंट अंडरकास्ट मतलब क्रेडिट साइड ऑफ कैश बुक अंडरकास्ट बाय 5. अब क्या होगा? पैसा आया. कैसे पैसा आया? समझा, पेमेंट दिखाना था 5000 और दिखाया 1000, तो 4000 कम हो गया ना पेमेंट. 1 लाख 1 लाख का बैलेंस है, आपने चेक इश्यू किया है 5000 का, इश्यूड है, इट्स अ पेमेंट 5000, बट यू रोट 1000 इन कैश बुक. यू बाय मिस्टेक रोट 1000 इन कैश बुक, तो कैश बुक विल गो डाउन जस्ट बाय 1 एंड पासबुक विल गो डाउन बाय 5. तो कैन आई से इनडायरेक्टली कैश बुक इज मोर देन द पासबुक? By how much? 4000. That's what is happening. ये 4000 से ऊपर चला गया ना कैश बुक. कैश बुक went down by 1, पासबुक went down by 5. तो कैश बुक इज मोर. आपको कैश बुक से पासबुक पे जाना है, तो यू वुड सब्ट्रैक्ट दिस 4000. तो आप दोनों को नीचे लेके जाओ, वो थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. इससे अच्छा क्या है, खाली कैश बुक को ऊपर लेके जाओ बाय 4000. It will do the thing for you in the answer. See that you can get the answer directly. Instead of showing cash book down by 1, passbook down by 5, directly increase the cash book by 4. It is one and the same thing. So all in all, if receipts overcast hua, receipt zyada bataya. Receipt zyada bataya matlab paisa aya. Paisa aya. Ye samajh mein aya? Receipt zyada bataya to paisa aya. वर्टिकल एरो गोज ऑफ. रिसीट कम बताया तो पैसा आया कि गया? गया. रिसीट ज्यादा बताया तो वर्टिकल एरो, रिसीट कम बताया तो वर्टिकल एरो डाउन, पैसा गया. रिसीट अंडरकास्ट इज एरो गोइंग डाउन. रिसीट अंडरकास्ट इज एरो गोज डाउन, पैसा गया. पेमेंट ओवरकास्ट में क्या होगा? पेमेंट ज्यादा बताया, पेमेंट ज्यादा बताया मतलब क्या? बैलेंस इंक्रीजेस और डिक्रीज. गया तो वर्टिकल एरो गोज डाउन, पैसा गया, राइट? मोर पेमेंट तो पैसा गया. पेमेंट अंडरकास्ट, पेमेंट अंडरकास्ट मतलब पेमेंट कम बताया, पेमेंट कम बताया, खर्चा कम बताया, तो बैलेंस विल इंक्रीज.
right? Comparative balance will increase. So receipt or payment, just convert the side into receipt or payment. Okay. And casting error के बारे में अगर कुछ specify नहीं किया, कौन से book में हो रहा है, तो what will you assume it is happening in cash book or pass book? Cash book. Bank cannot do casting error. Not possible. Computerized होता है, पूरा assumed है. तो bank won't do casting error. But आपको theoretical sums में है. यहाँ पर पासबुक में भी कभी कभी कास्टिंग एरर आ सकता है. कंसेप्ट सेम अप्लाई करना. जस्ट कन्वर्ट द साइड इनटू रिसीट और पेमेंट. दोनों का कंसेप्ट सेम. रिसीट ओवरकास्ट, बोलो मेरे को वन सेकंड. रिसीट ओवरकास्ट मतलब पैसा आया. तो अब रिसीट अंडरकास्ट मतलब पैसा गया. तो डाउन. पेमेंट ओवरकास्ट मतलब गया. तो डाउन. पेमेंट अंडरकास्ट मतलब आया. तो कभी भी कंफ्यूजन हो रहा है ना, दिमाग में एक एग्जांपल फ्रेम कर लो. रिसीट ओवरकास्ट मतलब 5000 का चेक डिपॉजिटेड है, हमने कर दिया 10,000 कैश बुक में, कर दिया 10, बैंक ने लिखा है 5, और देखो अपने आप आंसर आ जाए. रिसीट अंडरकास्ट में क्या करने का, 5000 का चेक है, डिपॉजिट किया, हमने रिकॉर्ड किया 4, बैंक ने रिकॉर्ड किया 5, हमने रिकॉर्ड किया 4, बैंक ने रिकॉर्ड कर दिया 5. गॉट इट? ऑटोमेटिकली यू विल गेट द सेम आंसर. रिसीट अंडरकास्ट गोस डाउन. Receipt undercast goes down, receipt overcast goes up, payment overcast goes down, payment undercast goes up. पैसे का लॉजिक यूज करो. रिसीट ओवरकास्ट पैसा आया ऊपर, रिसीट अंडरकास्ट पैसा गया नीचे, पेमेंट ओवरकास्ट पैसा गया नीचे, पेमेंट अंडरकास्ट पैसा बच गया तो ऊपर, बैलेंस बच गया ऊपर. ठीक है ना? एग्जाम्पल एग्जाम्पल के साथ वापस बताता हूँ. पेमेंट अंडरकास्ट मतलब यू थिंक क्यों अब? We are not talking. हाँ, कम गया है ना, तो बैलेंस बढ़ जाएगा ना. बैलेंस गोज अप. We are talking about the balance, difference in balance. So payment कम बताया तो बैलेंस विल इंक्रीज, राइट? पेमेंट ज्यादा बताया तो बैलेंस विल डिक्रीज. सी सम नंबर यू टेक कास्टिंग वाला. Some number. नाइनटीन्थ किया ना हमने, 19th किया था, 20th हो गया, 21st हो गया, ये वाला लेके 22nd सर. Some number 22. See some number 22. The passbook of Medha trader showed a credit balance of 10,000. अब अपने को कौन सा book का balance दिया? Passbook. And what is the credit balance of passbook? Is it normal balance or normal. Overdraft? Normal. Debit of cash book is normal. वैसे credit of passbook is normal balance, right? Opposite balance. So credit balance लिखो या फिर bank balance लिखो as per कैश बुक, दैट इज नॉर्मल बैलेंस ऑफ हाउ मच, 10,000. सो अभी अलग क्या हो रहा है, आर वी मूविंग फ्रॉम कैश बुक टू पासबुक? पासबुक, या आर वी मूविंग फ्रॉम कैश बुक टू पासबुक और पासबुक टू कैश बुक? पासबुक टू कैश बुक. तो पासबुक इज द स्टार्टिंग पॉइंट एंड कैश बुक इज द एंडिंग पॉइंट, राइट? पासबुक इज द स्टार्टिंग पॉइंट एंड कैश बुक इज द एंडिंग पॉइंट. अभी ये पासबुक है, ये कैश बुक है, हमेशा जाना लेफ्ट टू राइट ही है. गॉट इट? पासबुक टू कैश बुक जाना है, जाना लेफ्ट टू राइट ही है. फंडामेंटल रूल इज सेम. लेफ्ट टू राइट एरो मूव्स अपवर्ड्स यू ऐड, लेफ्ट टू राइट एरो मूव्स डाउनवर्ड्स यू सबट्रैक्ट. खाली पोजिशन चेंज हो गई है. अभी ये पासबुक है, ये कैश बुक है. पहले पासबुक है फिर कैश बुक है. देखो, checks deposited with the bank on 27th December. We are doing it for the month of December. But collected by the bank on 5th January. So was the bank able to clear the check in the same month? So entry कौन से book में आया होगा? कौन से book में entry आया है अभी तक? Cash book. Cash book में आया. December में cash book में आया. Goes up or down? Goes up. It goes up because you have deposited by how much? 4,000. Yes. Passbook is flat. Now see, I'm moving left to right upward. What are we supposed to do?
plus 4000 left to right upward. So add 4000. Is that clear? Second one, bank paid electricity charges 180 directly and not appeared in cash book. कौन से book में entry आया? Cash book went down by 180. Cash book flat. Arrow moves upward. So you add 180. Is that right? अरे पासबुक टू कैशबुक लेफ्ट टू राइट ये डायरेक्शन ये देखो ना स्लोप लेफ्ट टू राइट अपवर्ड जा रहा है ना प्लेन टेक ऑफ हो रहा है तो ऐड लेफ्ट टू राइट ये डाउनवर्ड जा रहा है ऐसा तो माइनस नहीं समझा तो व्हाई यू सेड माइनस Why you said minus, but yahan pe? Because cashbook is less by this much amount. No, cashbook is... passbook is less. हाँ, passbook got debited. So, passbook में balance कम हुआ है. Cashbook का balance ज्यादा है ना passbook से. हाँ. तो plus होगा ना passbook में. हाँ. How come cashbook is less? Cashbook is more in this. हाँ. समझा? हाँ, अभी समझा. पासबुक का कम है कैशबुक का ज्यादा है लॉजिकली भी सोचो वही आंसर आए जो बुक में पेमेंट हुआ उस बुक का बैलेंस कम हो गया ना दूसरे बुक पे जाना है तो यू एड इट देन चेक इश्यूड ऑफ 1500 बट नॉट प्रेजेंटेड टू द बैंक फॉर पेमेंट बोलो कौन से बुक में एंट्री आया है कैशबुक वाज अप और डाउन डाउन यहाँ से चेक इश्यू हो गया है तो यहाँ से बैलेंस कम हो गया है कितने से 1500 क्या ये पासबुक में आई है एंट्री नहीं तो पासबुक का बैलेंस अभी यहाँ पे पासबुक का बैलेंस इज मोर आर यू एबल टू कनेक्ट दैट कैशबुक का बैलेंस इज लेस सो यू विल सब्ट्रैक्ट हाउ मच 1500 यू विल सब्ट्रैक्ट और यू आर गेटिंग दैट 1500 माइनस फोर्थ वन बैंक क्रेडिटेड इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट 250 अलग अलग करना एक्सपेंस इनकम को मर्ज मत कर देना एंड 50 rupees फॉर डिसऑनर ऑफ चेक दिस चेक एंट्रीज डू नॉट अपीयर इन कैश बुक पहला बैंक कलेक्टेड इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट व्हाट इज इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट इनकम है बराबर तो कौन से बुक में एंट्री आई है पासबुक गोज अप और डाउन अप अप बाय हाउ मच 250 वही मैंने बोला नेट मत लो इनकम अलग एक्सपेंस अलग रखो 250 अलग और 50 rupees अलग ओके पहला 250 से पासबुक ऊपर गया कैश बुक फ्लैट सो यू सब्ट्रैक्ट 250 इज दैट क्लियर दूसरे वाले केस में क्या हुआ 50 rupees बैंक ने चार्ज किया था फॉर डिसऑनर तो कौन से बुक में एंट्री आया होगा पासबुक पासबुक गोज अप और डाउन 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 सो Plus 50 rupees. Is that clear? Don't write this as minus 200 directly. Don't merge expense with income. Separate. Okay. Tell me the final answer. Vidushi ko aaya baki ka? Sir. Aur ek hai. Left. Aur ek hai. Bhi main kha gaya. Acha. Main to reh gaya yaar. Casting wala. Main to usi liye sum liya tha. The debit column of the bank in the cash book is undercast by rupees 100. Debit column of the bank in cash book. What is debit column? Debit side. Receipt undercast. Receipt है. Receipt क्या हुआ? Undercast हो गया. Receipt undercast तो सोचो क्या? पैसा आया कि गया? गया. तो ऊपर की नीचे? नीचे. किस में? Cash book. Cash book goes down by 100. Passbook is flat. Passbook balance is more. Passbook से cash book पे जाना है तो minus 100 करो. आ जाएगा cash book का balance आपको answer में. समझा ये वाला रिसीट ओवरकास्ट तो ऊपर अंडरकास्ट तो नीचे पेमेंट का ऑपोजिट ओवरकास्ट तो नीचे अंडरकास्ट तो ऊपर करो टोटल इसमें पहले प्लस का टोटल करके उसमें से माइनस का सब्ट्रैक्ट कर देना अरे सिद्धू सिद्धू करवानू 10 + 4 = 14 + 180 माइनस 1500 माइनस 250 प्लस 50 माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस करते जाओ અને આ આ આ લે તો જવાનું ફર્સ્ટ બેલેન્સ લેવાનું સ્ટાર્ટિંગ 10000 બોલો ફાઇનલ આન્સર 12380 પોઝિટિવ નેગેટિવ પોઝિટિવ તો ક્યાં આયેગા યે યુ સ્ટાર્ટેડ વિથ નોર્મલ બેલેન્સ એઝ પર પાસબુક તો નીચે ક્યાં આયેગા
bank balance as per cash book. Bank balance as per cash book. What if this was negative 12380? Bank overdraft as per cash book. Bank overdraft as per cash book. Sorted. Got that. Negative other the overdraft. Positive other bank balance. करते हैं नेक्स्ट वन सम नंबर इस पे आ जाओ सम नंबर चलो अभी ओवरड्राफ्ट से चालू करते हैं हम लोग. ओवरड्राफ्ट में क्या होता है ओके ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है आई टेल यू अलोंग विद द प्रॉब्लम. टेक अ प्रॉब्लम सम नंबर 11 ले लो. अच्छा चलो 11 वाला नॉर्मल है उसके बाद ओवरड्राफ्ट चालू करते हैं. ओवरड्राफ्ट आई स्टार्ट इन द नेक्स्ट लेक्चर. एक सम नंबर 11 ट्राई सम नंबर 11 ऑन योर ओन. सम नंबर 11 ऑन योर ओन ट्राई करो. Sum number 11, try it on your own. Last sum for the day. Overdraft, I'll take it in the next. Come on. 11 sum ka hai ro. What is favorable balance? Normal balance. Normal balance. ये normal के नाम है. Normal के नाम है. Normal balance को हम लोग समझो cash book का normal balance है ना. तो cash book का normal balance बोलते हैं. बैंक बैलेंस बोलते हैं. फेवरेबल बैलेंस बोलते हैं या डेबिट बैलेंस बोलते हैं. ये सब कैशबुक के हिसाब से नॉर्मल हुए. पासबुक के हिसाब से नॉर्मल फेवरेबल बैंक बैलेंस का मतलब होता है क्रेडिट बैलेंस. क्रेडिट बैलेंस ओके. तो कैशबुक का डेबिट बैलेंस बोलो नॉर्मल बोलो बैंक बैलेंस फेवरेबल. पासबुक का नॉर्मल बैंक फेवरेबल क्रेडिट. इसका ऑपोजिट होता है क्या. नॉर्मल का ऑपोजिट क्या होता है. नॉर्मल का ऑपोजिट अब नॉर्मल. नॉर्मल का ऑपोजिट अब नॉर्मल ओके. तो अब नॉर्मल. बैंक बैलेंस का ऑपोजिट बैंक ओवरड्राफ्ट. फेवरेबल का ऑपोजिट अनफेवरेबल. डेबिट का ऑपोजिट क्रेडिट. इसको हम ओवरड्राफ्ट बोलते हैं ओके. अब नॉर्मल बैलेंस बैंक ओवरड्राफ्ट अनफेवरेबल. और पासबुक में क्रेडिट का डेबिट दैट इज ओवरड्राफ्ट. ये वर्ड्स इंडिकेट नॉर्मल या बैंक बैलेंस. अनफेवरेबल इंडिकेट्स ओवरड्राफ्ट. ट्राई दिस. थोड़ा दिमाग लगाओ. 11th सम लास्ट सम फॉर द डे. पासबुक से स्टार्ट करना है ओके. तो पासबुक टू कैशबुक का सम है. It's a problem from passbook to cash book. कैश बुक विल गो डाउन एंड विल सब्ट्रैक्ट.
getting the sound? इसमें थोड़ा दिमाग यूज करना है आपको एक दो आइटम्स में, बट इट्स इजी टू क्रैक, नॉट डिफिकल्ट. खाली ये देखना है कि कैश बुक या पासबुक कौन से बुक पे एंट्री आया है, पैसा आया है कि गया है. आया है तो अप, गया है तो डाउन, लेफ्ट टू राइट, अपवर्ड से तो ऐड, डाउनवर्ड से तो सब्ट्रैक्ट. आ रहे एरोस? Or E1 will be equal, right? No. Cash increases. And bank will also its credit. But are we supposed to record that entry in cash column or bank column? It is to be recorded in bank. हाँ तो वो तो किया ही नहीं हमने, हमने तो cash column में कर दिया. तो क्या करेंगे? तो cash column में किया मतलब cash book is flat. Which bank column are we concerned with over bank here? Bank column. So cash column mein kya matlab, it is as good as no entry in the cash book. So balance mujhe 4914 aa raha hai. Balance is 5914 ke 4914 positive you are getting. Yes. So, क्या लिखने का इधर? Bank balance as per cash book या फिर debit balance? Debit balance या bank balance? See, I'll discuss फटाफट. पहला वाला क्या हो रहा है? Bank credited a sum of 1650 by mistake. Are we supposed to rectify that? Bank ने credit दिया है मतलब it is a reason of difference. Bank ने credit दिया मतलब पैसा आया कि गया? आया. कौन सा book में? Passbook goes up, cashbook flat. Got it? Arrow moves downwards, so you subtract. Check of 4,500 issued but not presented. Mila sabko. Cashbook goes down, passbook remains flat. Is that right? Cashbook goes down, passbook flat. Teesra, as per the standing instruction, bank transferred 950 to our loan account. Bank transferred. Paisa aaya ki gaya? Gaya. Gaya. Transferred to our loan account. बैंक ने ट्रांसफर किया, लोन से बैंक में थोड़ी आया, बैंक से लोन में गया. मतलब कुछ ईएमआई कटता है ना तुम्हारा लोन का, तो बैंक ने तुम्हारा लोन रिपेमेंट में 950 ट्रांसफर कर दिया. तो पैसा आया कि गया? गया. अगर किसी का पैसा आया होता, समझो एफडी बेच के पैसा आया होता, एफडी टू बैंक, तो फिर पैसा आया. आर यू गेटिंग दैट? बैंक टू एफडी या बैंक टू लोन, मतलब पैसा जा रहा है. The passbook goes down, cashbook flat. Got that? Then, check of 600 received, deposited and credited by the bank. Deposit bhi ho gaya, collect bhi ho gaya, credit bhi ho gaya. So ideally, dono book mein entry aa jana chahiye tha. Both the books should have gone up. But, it was wrongly entered in the cash column in the cash book. Which column are we supposed to enter this check in? Bank. Bank column. Humne galti se cash column mein kiya. So, is there any effect in the bank column of cash book? No. And which column are we comparing via BRS? Only the bank column. So bank column में entry नहीं है, तो bank balance में है ही नहीं, कुछ खाली पड़ा है. तो cash में करो या furniture में करो या discount column में करो, are we bothered? कोई भी दूसरा column में क्या है? BRS को थोड़ी फर्क पड़ता है. BRS को किससे फर्क पड़ता है? Only and only which column? Bank. Bank column में है तो cash book में दिखेगा यार. Bank column में नहीं है तो no entry. So cash book flat, passbook goes up. Why passbook went up? You got it? 600 से बड़ा. बड़ा credit हो चुका है, check clear हो चुका है. Got it? Cash book में नहीं हुआ है, flat है, entry नहीं आई है, passbook में clear हो चुका है. 8,500 का check deposit किया था June में, out of it 6,000 में cleared. ये वाला आया? 8,500 deposit किया, but passbook went up by only by 6,000. The difference is 2,000. कब हुआ होगा 2,500 का clear? कब हुआ होगा? Next month. Next month में balance same हो जाएगा. ये month में अलग है, कितने से अलग है? 2,500. Got it? On that note, we stop. Any doubts? Then you wait. No homework. We'll continue with overdraft sums in the next lecture. Leave a side for statement.